सुन लीजिए आवाज़, ये सुनिए आवाज़। तो हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका अपने चैनल कार बेटा में। यहां आपको मिलेगा कार से रिलेटेड सारी वीडियो, प्रॉब्लम कैसे आता है, कैसे हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और कैसे कस्टमर से हम लोग बात करते हैं, डील करते हैं। तो एक प्रॉब्लम मेरे पास आई थी, एक वैगन आर था। वैगन आर में प्रॉब्लम था, इंजन में बहुत ज़्यादा नॉइस था, आवाज़। तो कस्टमर को मैं बोला आपका इंजन का जो है कोई बेयरिंग ख़राब है। तो मैं चेक किया तो मैं बोला एसी का बेयरिंग ख़राब है। तो उन्होंने बोला मैं बेयरिंग जो है नया लगवाया हूँ। तो मैं बोला नया बेयरिंग भी ख़राब हो सकता है। फिर वो जो है जिद करने लगे। तो जिद करने लगे तो मैं बेयरिंग को बाहर निकाला। मैं कस्टमर को गाड़ी जो है नया बेयरिंग फिट करके दे चुका हूँ। तो ये बेयरिंग जो है आप देखेंगे, ये वाली बेयरिंग है, ये एसी का टेंशनर बेयरिंग है वैगन आर का। तो इसको मैं दे करके उनको जो है गाड़ी डिलीवर कर दिया। तो अब इस बेयरिंग को चेक कैसे करना है इसको मैं आपको बता दूं। आवाज़ था लेकिन उन्होंने बोला चेंज कराया हूँ, वो समझ नहीं पा रहे थे कस्टमर। तो इसको चेक करने का तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये देखिए, आपको क्या करना है, बेयरिंग पूरा सेट निकाल करके, थोड़ा दूर कर ले भाई, दूर कर ले, सेट निकाल के ऐसे करके बोल्ट डाल के इसको टेबल पे रखना है। कोई भी टेबल पे रख सकते हैं, ऐसे रखना है आपको, है ना। ये देखिए नीचे की तरफ जो बोल्ट रहेगा उसका ऐसे रहेगा, ऐसे टेबल पे रखना है, यहाँ से पकड़ना है इसको और इस बेयरिंग को घुमाना है। आप आवाज़ सुनेंगे, आप ये आवाज़ आप नोटिस करिएगा, देख लीजिए, आवाज़ आपको सुनाई दे रहा होगा, ये देख लीजिए भाई। तो आप समझ गए कैसे बेयरिंग चेक होता है। ऐसे देखिए, नहीं पता चल रहा है आवाज़। और जैसे ही मैं इसको टेबल पे रख रहा हूँ, ये देखिए घुमा रहा हूँ, ये देखिए घुमाया मैंने, आवाज़ नहीं समझ आया। अब जैसे ही मैं टेबल पे रखूँगा, सुन लीजिए आवाज़, ये सुनिए आवाज़। तो ये तरीका बेस्ट है टेंशनर बेयरिंग चेक करने का। कोई भी बेयरिंग हो उस पर बोल्ट डाल के हम जो है घुमाएंगे, ऐसे टेबल पे चेक हो जाएगा। सुन लीजिए भाई। तो इंजन जो है इससे भी ज़्यादा स्पीड में घूमता है, आप सोच भी नहीं सकते। तो आप सोचिए उसका आवाज़ क्या होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो आप जो है लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए ही, और आगे वीडियो देखने के लिए जो है शेयर करिए, दोस्तों को बताइए। आपको और अच्छी अच्छी नॉलेज वीडियो आपको मैं बताता रहूँगा।